हाय फ्रेंड, मंजू गुप्ता रेसिपी चैनल में आप सबों का स्वागत है। फ्रेंड, आज मुझे अच्छी खासी सर्दी हो रखी है तो मैं काढ़ा पीने जा रही हूँ। बनाने से पहले मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर दूँ। तो इसके लिए मैंने थोड़े से तुलसी पत्ते लिए हैं और एक टुकड़ा अदरक है, थोड़े से पेपर पाउडर, 1 गिलास पानी में इन सबको डाल लेना है। अदरक को कूट कर डालना है। अब आप इन सब को पानी में डाल दें। थोड़े से पेपर पाउडर भी डाल दें और इन सब को आप इतना बॉईल करें कि पानी बचकर आधा हो जाए। तो चलिए अब इसे बॉईल होने के लिए चढ़ाते हैं। मैंने इसे गैस पर बॉईल होने के लिए चढ़ा दिया है। पानी को सुखाकर आधा कर देना है। उसके बाद आप इसमें नमक डालकर छानने के बाद नमक डालें या चीनी या शक्कर, आपकी मर्ज़ी। चलिए अभी इसे कंप्लीट करते हैं। फ्रेंड, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब ये काढ़ा बनकर तैयार है। आप इसे एक शीशे के गिलास में छान लें और मैं तो इसे शक्कर के साथ मिलाकर पीने जा रही हूँ। काढ़ा पीने के लिए तैयार है। चलिए इसे गर्मा गर्म पी लिया जाए ताकि कुछ रिलीफ हो जाए। तो फ्रेंड, इसे भी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। सर्दी खांसी में बहुत ही राहत मिलेगा। ठीक है फ्रेंड, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे आप। थैंक यू।